सर्दियाँ स्टार्ट होते ही स्मोक इतनी ज़्यादा फैल चुकी है कि हर कोई परेशान है। सब बच्चों के बुखार है, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, गला ख़राब, ठीक है? इसके लिए आज मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त सा काहवा बताऊँगी कि आप घर पे मौजूद चीज़ों से ये काहवा बना सकते हैं। बहुत ही आसान सा है। चलें फिर मैं आपको बताती हूँ कि इसके अंदर आपने कौन-कौन सी चीज़ें ऐड करनी है। सबसे पहले मुझे चाहिए होगा इसके साथ, ठीक है, ग्रीन टी ले लें या पेशावरी काहवा, ठीक है? 1 चम्मच इसका मैं ऐड कर दूँगी। साथ में आपने लेना है सौंफ, ठीक है? सौंफ का 1 चम्मच भर के ले लेना है, ठीक है? उसके साथ जो मैं लूँगी वो है 2 अदद लौंग, ठीक है? ले लेने हैं और साथ में खुशबू के लिए मैं डाल दूँगी छोटी इलायची, ठीक है? उसके साथ जाएगा तेज़पात का 1 छोटा टुकड़ा, साथ में 2 छोटे टुकड़े जाएँगे इसके अंदर दालचीनी के, साथ में 1 चुटकी अजवाइन लाज़मी डालनी है, ठीक है? उसके साथ लेना है खुश्क पुदीना, ठीक है? ये सारी चीज़ें हमारे घर पे ही मौजूद होती हैं। आप देखेंगे कि जब ये काहवा आप बनाएँगे और आप खुद भी पिएँ, सब बच्चों को पिलाएँ जो बच्चे बाहर जाते हैं, ठीक है? जितना मर्ज़ी भी हम मास्क लगा लें लेकिन फिर भी गला ख़राब, नज़ला, खाँसी, ज़ुकाम सबको हुआ हुआ है। आपको किसी मेडिसिन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सब बच्चों, बड़े लाज़मी 1-1 कप इसका बना के पिएँ, ठीक है? इसके साथ आपने लेना है शहद। शहद जो है ना वो आपने ख़ालिस लेना है, ये आपके सामने है। ये बहुत ही ख़ालिस शहद है, ठीक है? इसके अंदर आपने शहद को लाज़मी ऐड करना है, ठीक है? बस ये थोड़ी-सी चीज़ें हैं जो कि आपने कहवे के लिए बनाने के लिए लेनी है। तो फिर अब मैं अब बनाते हैं इस कहवे को, ठीक है? सबसे पहले हमने ले लेना है एक पैन, साथ में मैं इसके अंदर डाल दूँगी 2 गिलास भर के पानी। इस कहवे को इतना पकाना है कि ये सारी चीज़ों का जो असर है ना, वो इस कहवे के अंदर निकल जाए, ठीक है? सबसे पहले जो है ना मैं सारी चीज़ें इसके अंदर ऐड कर दूँगी, लेकिन जो है ना पेशावरी काहवा, काहवा को जो है ना मैं इसके अंदर ऐड नहीं करूँगी, बाकी सारी चीज़ों को डाल के इसके अंदर तो इसको ढक दूँगी ताकि जो सारी चीज़ें ना इसका असर जो इसके अंदर अच्छी तरह से निकल जाए। इसको 10 मिनट अच्छी तरह से पकाना है, ठीक है? अब मैं इसको ढक दूँगी और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाज़मी सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक एंड शेयर भी लाज़मी कीजिएगा, ठीक है? और ये देखिए ये कहवा जो है ना अच्छी तरह से जोश आने खाने लग गया है और ये इसको अच्छी तरह से मैंने पका लेना है। बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है, आपने इसको लाज़मी बना के देना है। बच्चे बड़े सब इसको लाज़मी पिए। जैसे ही मैं इसके अंदर कहवे के पत्ते ऐड कर दूँगी, साथ में आपने फ्लेम ऑफ कर देनी है, इसको ढक देना है, ठीक है? अब 2 से 3 मिनट इसको इसी तरह दम पे रख के छोड़ दें और आप देखें जो कहवे के पत्ते हैं वो अलहदा कितने निखर के सामने आ गए हैं। अब जो है मैं इसको कप में छान लूँगी, साथ में मैं अब इसके अंदर डाल दूँगी 1 चम्मच भर के शहद का, खालिस शहद होना चाहिए, ठीक है? जिसको भर के इसके अंदर मैं शहद डाल दूँगी और उसके बाद आपने इसको इसी तरह से गरम-गरम पीना है, सब बच्चों ने, बड़ों ने और आप देखेंगे आपने इसको रात में पीना है और सुबह उठ के आपका गला बिल्कुल साफ़ होगा, कोई नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, सौंफ वाली चाय हो या कहवा हो, उससे तो वैसे भी बुखार बहुत जल्दी उतर जाता है, ठीक है? आपको किसी भी मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है, बस ये आपने ये कहवा जो है लाज़मी अपने घर पे ट्राई करना है। आप खुद भी पिएँ, अपने बच्चों को भी पिलाएँ। बहुत ही ज़बरदस्त इफ़ेक्टिव सी रेमेडी है, बहुत ही मज़ेदार इसका फ्लेवर है, ठीक है? इसके अंदर जो मैंने पुदीना डाला है उस और कहवा उससे बहुत ज़बरदस्त और डिलीशियस ये बन के तैयार हुआ है। डेली आपने इसको पीना है जब तक इस तरह का मौसम है, आप देखिएगा कि आपका गला बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, कोई चेस्ट इन्फेक्शन नहीं होगी, बहुत इफ़ेक्टिव रेमेडी है। होप सो आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में आपके सामने हाज़िर होंगे जी। अल्लाह हाफ़िज़।